गोविंद भाई वंदे मातरम। 3-4 दिन से बहुत ज्यादा खांसी है। रात रात भर सो नहीं सकता। जुकाम है, नाक से पानी बहता है, ठंड लगती है। कृपया कोई इलाज बताएं। सुरेंद्र मजोका सिरसा हरियाणा से बोल रहा हूँ। वंदे मातरम। धन्यवाद। गोविंद भाई वंदे मातरम। वंदे मातरम भैया। कैसे हो सर? बस बढ़िया भैया। कैसी है खांसी? बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अभी खाना खाने के बाद मैंने आपने जो बताया था, लहसुन, अजवाइन, काली मिर्च और सरसों का तेल और गुड़ मिलाकर लिया है। लेने के 5-7-10 मिनट बाद, पहले तो हर टाइम खांसी आ रही थी, 5-7-10 मिनट बाद अब बिल्कुल गला ठीक हो गया है और खांसी बिल्कुल बंद हो गई है। और आपका, हाँ, नहीं मेरे पास कोई शब्द कि आपका मैं धन्यवाद कर सकूं। चल, मैंने तो इसलिए सोच बोला, मैं फोन कर लीजिए। फिर उन्होंने चलो लिख के, मैं इसलिए लिख के भेज दिया था। मैंने चलो लिख। फोन मैं करता आपको सुबह। तो अब आपने जो 4 डिग्रियां बताई हैं, वो उन एक एक गोली, 4 गोलियां एक बार में लेनी है। अब इसी से ठीक हो गया तो क्या पैसे खर्च करना अभी? हाँ, ये तो बिल्कुल ठीक हो गया। परसों क्या था गोविंद भाई, मेरे को मैं शादी में चला गया था, तो मेरे को ठंड लगी, जुकाम, सिर दर्द, बुखार और बहुत जबरदस्त होगी। तो एलोपैथी मैंने जिद पकड़ ली, लेनी नहीं है, बिल्कुल नहीं लेनी। तो फिर घर के जो आप फार्मूले उसमें देते हो, मैं वो लेता रहा, मेरी पत्नी मुझे देती रही, हल्दी वाला दूध उसमें मिला के, अदरक वगैरह, तो फर्क पड़ा नहीं। तो आज भी मैं आपके साथ बात कर रहा था रिकॉर्डिंग में, तो मैं खांस रहा था सारी रात। मेरी पत्नी, मेरे बच्चे सोए नहीं, मैं सारी रात ही खांसता रहा। आज सारा दिन खांसता रहा, नाक में से पानी बहता रहा। फिर मैंने आपको व्हाट्सएप किया, आपने मुझे भेजा, तो मैंने वो लिया और बिल्कुल गला बिल्कुल ऐसा हो गया सॉफ्ट, खांसी नहीं आई मुझे, बहुत बिल्कुल हो गया। आज आराम की नींद सोऊंगा और पत्नी और बच्चे भी सोएंगे। और मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ आपका। और एक बात और कहता हूँ, जो वो बच्चे वाला आपने बताया था ना मुझे, हाँ जी हाँ जी, चंद्र सूडो, उसमें अब एक दिन मैं अपनी पत्नी से पूछ के बताता हूँ, कितने % आराम हो गया अनमोल को? है 30 से 40% आराम हो गया है। चलो, मतलब कहना था 3-4 महीने में खत्म ही हो जाएगा। हाँ, खत्म हो जाएगा। और अब बल्कि पहले से वो बल्कि जो वो थे निकल के वो सुकुड़ते जा रहे हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया। और देखो कितनी विचित्र बात है, डॉक्टर के पास गया था, डॉक्टर ने मुझे कहा भी 18 साल का हो जाना तब तक इंतजार करना पड़ेगा, उसके बाद इसका ऑपरेशन होगा और कोई इलाज ही नहीं है। भगवान बचाए उनसे। हाँ, ये डॉक्टर ने कहा था, रिपोर्ट लेके गया था, 5 से 10 हजार रुपये मेरे टेस्ट पे खर्च हुए थे, वो मेरी मजबूरी थी खर्च करना, देखना चाहता था हार्मोन्स ऐसे। लेकिन देखो कमाल, कितनी विचित्र बात गोविंद भाई, भाई रजीत दीक्षित के ज्ञानानुसार, और आपको तो मैं उनका दिव्य रूप ही मानता हूँ। तो कैसे बोले कि एक आयुर्वेदिक से बिना कुछ खर्च किए सिर्फ 80 रुपए की सामान आया था, और वो भी 3 महीने का आया, 3 महीने चल जाएगा, और कैसे इसका रिजल्ट आया। और एलोपैथी में देख लो जी क्या होता है। मैं चाहता हूँ कि ये मेरी रिकॉर्डिंग आप ग्रुप में डालें, और मैं सभी साथियों को से अनुरोध करना चाहता हूँ कि एलोपैथिक से दूर हो जाओ और आयुर्वेदिक से जुड़ जाओ। और जिसे ज्ञान नहीं है वो आप भाई बैठे गोविंद जी आपको बताएंगे, मेरा सबसे अनुरोध है। और भाई राजीव दीक्षित के विचार को जरूर से जरूर सुने और अपने जीवन में परिवर्तन लाए और आयुर्वेदिक को अपनाए। गोविंद भाई, ये आप मेरी तरफ से जरूर संदेश दे देना ग्रुप में, सभी ग्रुपों में। जी भाई। भैया ऐसा मैं कह रहा हूँ, अगर जैसे एक बार और रात को लेते हुए सो जाना, ठीक है? ठीक है जी। और कल भी 1-2 दिन, मतलब 1-2 दिन आप ले लो इसको। अगर आपको बाय द वे लगे कि हाँ मेरी खांसी नहीं ठीक हो रही है ऐसे, तो फिर ये जो 4 दवाइयां हैं, ये 4 दवाइयों में एक दवाई जो लहसुनादी बटी है, वो तो पेट की समस्याओं के लिए है। लेकिन मैंने इसलिए भेज दिया, चले यार घर में पड़ी रहेगी तो कभी होता ना कि कई बार आदमी घर की काढ़ा उड़ा बनाने में समय लग गया, तो ला भाई 2 गोली खा के चला जाऊं काम पे। मतलब ऐसा ना, कभी कभी दवाइयां इसलिए जरूरी है कि आदमी, मतलब बहुत ज्यादा, मान लिया कि एग्जाम्पल के तौर पे हमारी इतनी तबीयत खराब हो जाए
कि भाई उठ के किचन में जाने की हालत ना हो, तब तो भाई दवाई जरूरी है ना। हाँ बिल्कुल जी, बिल्कुल तो जरूरी है जी। ये जो बाकी के जो तीन है ना, इधर बयोसादी बटी, लवनादी बटी और इलादी बटी, ये तीनों मिला के एक एक गोली अगर कोई भी इंसान दिन में 3 बार ले ले तो खांसी ही नहीं, अस्थमा भी खत्म हो जाता है। जुकाम भी, जुकाम, सर्दी जुकाम में तो ऐसे ही सर्दी जुकाम में तो ऐसे गायब होता है जैसे वो कहते हैं गधे के सर से सींग। अच्छा जी। हाँ, बस सर्दी जुकाम के लिए क्या है, इसको पाउडर कर दो, 1 कप पानी में डाल के उबाल के पी जाओ। ठीक, पाउडर 4 गोलियों को पाउडर मिला के 1 कप पानी में डाल के उबाल के पी जाओ। हाँ, तो सर्दी, खांसी, जुकाम, खांसी, बुखार, मतलब बहुत मतलब काफी हद तक मैंने इसको जब पढ़ा ना इसके बारे में, और इनमें जो चीजें डली हुई है, लेकिन लेना है बैद्यनाथ की या डाबर की, यही 2 कंपनी की दवाइयां बहुत अच्छी है। लेकिन मेरा उनसे कोई रिश्तेदारी नहीं है, लेकिन मेरी रिश्तेदारी है आप सबों से कि कम से कम लेके आए तो भाई कम से कम ये तो कहे कि हाँ भाई लाया था तो खाया तो आराम पड़ा। बिल्कुल। हाँ, पता चला जी हम किसी और का ले आए, 4 डिब्बी खा लिया, कोई फर्क नहीं पड़ा, तो लो जी आयुर्वेद को गालियां देंगे। हाँ, ठीक बात है जी। हाँ, इसलिए रात को सारी रात मेरा बुरा हाल हो गया, मैं रसोई तक नहीं जा सका, फिर भी मैंने 5 गोली वो जो काली मिर्च की चूसी, थोड़ी देर आराम आया, उसके बाद फिर बुरा हाल हो गया। मतलब सुबह तक खांसता रहा और सारा दिन आज मैं खांस के बुरा हाल हो गया मेरा। मैं कोई बात नहीं, मैं दोनों डाल देता हूँ। अभी आपसे बात किया हूँ वो रिकॉर्डिंग, ये वाली पहले जो आपने ग्रुप में डाला, वो जो मेरे को भेजा था वो वाला, वो और ये दोनों डाल देता हूँ ताकि पता चलेगा कि हाँ 4 घंटे के अंदर ही कितना बड़ा फर्क है। 4 घंटा भी नहीं हुआ। ओ सर नहीं, मैंने खाना खाया है, खाना खाने के 10 मिनट बाद नहीं, खाना खाने के पानी पिया मैंने 1.5 घंटे बाद, पानी पीने के बाद मैंने ये ली है अभी, और मेरे को शायद लिए 20 मिनट भी नहीं हुए। वही और देखो आपसे कैसे बात कर रहा हूँ, जो मेरी रिकॉर्डिंग थी, मेरी वो आवाज, उसको कंपैरिजन करना मेरी अब की आवाज से, आवाज से ही पता लग जाएगा कि मेरे देखो कितना फर्क पड़ेगा, कितना आवाज में जोश है। और वो मेरी रिकॉर्डिंग सुनेंगे लोग, हमारे साथी, तो उसमें देखना, और अब के देखना, सिर्फ 20 मिनट हुए लिए को, और आवाज कैसे बदल गई। खांसी बिल्कुल, एक आपसे बात कर रहा हूँ कितनी देर होगी, एक बार भी खांसी नहीं आई। ठीक है भैया, मैं करता हूँ, मैं डालता हूँ। बहुत धन्यवाद गोविंद भाई, बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। वंदे मातरम। अभियान या ये बातें या ये ज्ञान सतत निरंतर चलता रहे, इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एडजस्टमेंट हो जाए तो बहुत अच्छा। मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो।